New Hope TV, your encounter with God. So I want to go into the word right now. तो चलिए अभी सीधे वचन में जाएंगे. And I believe there is a word from the Lord. और पूरा यकीन है कि परमेश्वर की ओर से पात्र जी के पास वचन है. I began a series upon the fruit of the Holy Spirit. जो पवित्र आत्मा के फल पर आधारित श्रृंखला को शुरू की हमने. And today is the second part. आज उसका दूसरा भाग है. I want everybody listen carefully. और चाहते कि हर कोई जो सुन रहे ध्यान से सुनिएगा. You know, I study the Bible. बाइबल का अध्ययन करते हैं पद्मा जी. Listen to me. सुनिए. I just don't want to preach. You know, there are preachers and there are teachers. I want to bring out something that will bless you and you can grow in the Word of God. That's my mission. That's my vision. और देखिए ऐसे प्रचारक होते हैं और ऐसे शिक्षक भी होते हैं, लेकिन पासबाजी ऐसे वचन ऐसे संदेश को आपके सामने पेश करना चाहता जो जो आपके लिए व्यवहारिक तौर पे हो और जिससे आप बढ़ भी सके. यही पासबाजी का दर्शन है और इनका उद्देश्य और मिशन भी है. God needs preachers and teachers, okay? God needs everybody actually. परमेश्वर को प्रचारकों की जरूरत पड़ती है, परमेश्वर के शिक्षकों की, परमेश्वर को हर एक की जरूरत है. ठीक है. I believe this word, you need to go through these teachings very seriously. Okay, so let's go into the word right now. चलिए वचन में जाएंगे. I want you to open your Bibles with me to the book of Galatians chapter 5 and let's read from verse 22 now. और चाहते हैं कि अपने बाइबल में निकाले इस समय गलातियों की पत्री उसका पांचवा अध्याय और आइए पढ़ेंगे उसके 22 वचन से. Here we go. चलिए आगे बढ़ते हैं. But the fruit of the spirit is love, joy, peace. देखिए वचन में लिखा है पर आत्मा का फल प्रेम, आनंद, शांति है. Long suffering, also called patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. धीरज, कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता और संयम है और ऐसे ऐसे कामों के विरोध में कोई भी व्यवस्था नहीं है. Now, if you look at that verse, अगर आप इन वचनों को देखेंगे carefully right now, सावधानी से, there are 9 things over there. यहाँ पर 9 चीजों को दर्ज किया गया है. So this tells me that there are 9 fruit of the spirit, not fruits, but fruit of the spirit. तो ये बात हम पर यह जाहिर कर देती है कि आत्मा के 9 फल हैं, फलों नहीं 9 फल हैं. So you can see the 9 fruit of the spirit. तो आप देख सकते हैं आत्मा के 9 फल को. So you need to understand this with that. Somebody asks you, what is the 9 fruit of the spirit? This are the 9 fruit of the spirit. तो आपको बड़े सावधानी तौर पे सुनना है. अगर आपसे कोई पूछता है कि आत्मा के 9 फल क्या हैं, तो ये हैं आत्मा के 9 फल. Now this is what is very important. I want to go deeper right now. तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और चाहते थोड़ा गहराई में जाएंगे. Let's read Galatians 5:22 in the Amplified version now. और आइए पढ़ेंगे इस समय गलातियों का पांचवा अध्याय 22वां वचन Amplified संस्करण में. It says, but the fruit of the Holy Spirit, the work which His presence within accomplishes. और देखिए वचन ऐसा कहता है परंतु आत्मा का फल यानी कि वह कार्य जो उसकी उपस्थिति हमारे अंदर पूर्ण करती है. How is the fruit of the Spirit produced in us? और कैसे आत्मा का फल हम में उत्पन्न होता है? Listen very carefully. बड़े ध्यान से सुनिए. You know, the fruit of the Spirit is not the work that we do or we can do it on our own. Then how is the fruit of the Spirit produced in us? देखिए आत्मा का फल जो है वो कोई कार्य नहीं जो हम करते हैं या फिर हम अपने अंदर उत्पन्न कर सकते हैं. तो फिर क्या है कि आत्मा का फल कैसे हम में उत्पन्न होता है? Listen very carefully. बड़े ध्यान से सुनिए. Go with me to that Galatians 5:22 the Amplified version. Now watch this. गलातियों का पांचवा अध्याय 22वें वचन में देखिए Amplified संस्करण के मुताबिक. It says the work which His presence within us accomplishes. और वह काम जो उसकी उपस्थिति हमारे अंदर पूरा करती है. Every time we come in prayer, हर बार जब हम प्रार्थना में आते हैं, we fellowship with the Holy Spirit. हम पवित्र आत्मा के साथ सहभागिता करते हैं. The Holy Spirit moves deep within us. पवित्र आत्मा हमारे अंदर गहराई में कार्य करता है. And He starts His work. और फिर वो अपने कार्य को अंजाम देना शुरू करता है. Paul referred to this as the fellowship of the Holy Spirit. प्रेरित पौलुस इस बात को बताते हैं पवित्र आत्मा के साथ सहभागिता करने के बारे में. Are you listening right now? आप सुन रहे हैं? When His presence comes within us, जब उसकी उपस्थिति हमारे अंदर आती है, it produces love, joy, peace, etc. तब वो फल यानी कि देखिए वो हमारे अंदर प्रेम, आनंद, शांति इत्यादि सब उत्पन्न करते जाती है. You know, you may be a very angry person. शायद हो सकता है आप बड़े गुस्से वाले व्यक्ति हो. But when you begin to fellowship with the Holy Spirit, जब आप पवित्र आत्मा के संगति करना शुरू करते हैं, you will be another changed person. तो आप एक बदले हुए दूसरे व्यक्ति बन जाएंगे. How many of you understanding right now? समझ रहे हैं? You may be having no self control over your life. शायद हो सकता है कि आपका अपने जीवन पर कोई काबू नहीं रहता है. No discipline. कोई अनुशासन नहीं. You sleep anytime, you get up anytime. No discipline in your life. और किसी भी समय आप सोते हैं, किसी भी समय उठते हैं और आपके जीवन में कुछ अनुशासन नहीं होता. And you know it is wrong. और आप जानते हैं कि गलत है. But you don't have that power to change. लेकिन आपके पास वो शक्ति नहीं होती बदलने की. That's fruit of self-control will come to you as you begin to fellowship with the Holy Spirit. The Holy Spirit working in you will produce this fruit of self-control. और देखे पवित्र आत्मा का यह फल जो है आत्मा नियंत्रण रखने का. पवित्र आत्मा आपके अंदर इसे उत्पन्न करेगा यह फल जो आत्मा नियंत्रण आप पर रखने का. When we are talking about fruit,
और देखिए जब हम फल के बारे में बात करते हैं we are talking about maturity. तब हम परिपक्वता के बारे में बोलते हैं How do you know a mature Christian? कैसे आप किसी परिपक्व मसीह को पहचान सकते हैं? A mature Christian is a person, a man or a woman who exhibits, who shows the fruit of the Spirit. और देखिए एक परिपक्व मसीह चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो वो आत्मा के फल को प्रदर्शित करते हैं Many times, बहुत बार, when we have large services, जब हमारी बड़ी सभाएं होती हैं, that time the fruit is on display actually. और दरअसल हम देखते हैं उस समय फल ज्यादा दिखाई देने लगता है You know, sometimes we have one day we had a meeting at Shanmukhananda. एक दिन हमारी सभा Shanmukhananda auditorium में रखी गई थी. And there was a huge crowd. और एक बड़ी भीड़ वहाँ पर इकट्ठा हुई थी. And my staff is also young people, you know. और हमारे स्टाफ के लोग भी नौजवान लोग. They're also learning. वे भी सीख रहे हैं. And sometimes they learn at the wrong places. और कभी-कभी वो गलत जगहों पर सीखते हैं. So anyway, so there was a huge crowd. तो एक बड़ी भीड़ आई थी. And there were some issues over there. और वहाँ पर कुछ ऐसे मामले खड़े हुए. Suddenly, अचानक, some people started exhibiting some other kind of fruit over there. और कुछ लोग वहाँ पर कुछ दूसरे प्रकार के फल को प्रदर्शित करने लग गए. So the staff came to me and said, Pastor, how can they talk like that? They are Christians. स्टाफ के लोग आकर कहने लगे पासबान जी से कि पासबान जी वे कैसे इस प्रकार की बातों को बोल सकते हैं? वे तो मसीह लोग हैं. But they spoke about one man so very carefully. लेकिन एक व्यक्ति के बारे में उन्होंने बड़े ऐसे बताया. And they said, और उन्होंने कहा, Pastor, पासबान जी, this man, ये आदमी, he was so thorough, so gentle. और ये एकदम ही सज्जन जैसे, एकदम कोमल जैसे. In fact, we made a mistake with his entry. और दरअसल हमने उसके एंट्री के साथ ही कुछ गलती हमने But किया। But that man was so calm, gentle. We asked him his name and we gave him an extra special seat. और वो व्यक्ति इतने खामोशी, इतने शांति से हमने उनके नाम को पूछा और हमने उनके नाम के साथ एक एक्स्ट्रा सीट भी उनके लिए दे दी। I told my staff, why did you do that? और पासवान जी अपने स्टाफ से पूछे कि आपने ऐसा क्यों किया? He says that man was different. तो कहने लगे वो व्यक्ति बिल्कुल अलग थे। So you see, church. तो आप देखते हैं कलीसिया। The fruit of the spirit. आत्मा का फल is a sign of a mature person. ये किसी भी परिपक्व व्यक्ति की निशानी है। The mark of a maturing Christian is the fruit that is recreated in his spirit. और एक परिपक्व व्यक्ति की निशानी यह है कि वह फल जो उसकी आत्मा में प्रदर्शित होता है। Are you a mature Christian? क्या आप एक परिपक्व मसीही हैं? How many years you have been in the Lord is not important. Maturity is not with years. Come on somebody. Hallelujah. कितने सालों से आप प्रभु में हैं यह मायने नहीं रखता। लेकिन देखिए यह परिपक्वता के कोई ऐसे साल नहीं होते। Today let's ask ourselves this question. Am I a mature Christian? आइए आज हम अपने आप से एक सवाल पूछेंगे कि क्या मैं एक परिपक्व मसीही हूँ? Maybe you are a leader. Maybe you have a title. Oh, this one. I am a leader. No. शायद हो सकता है आप कोई अगुवे हैं. शायद हो सकता है आपके पास कोई उपाधि या पदवी हो कि मैं ये हूँ. Are you and I mature Christians? That is the question today. लेकिन क्या आप और मैं हम एक परिपक्व मसीही हैं? यही सवाल आज मायने रखता है। And maturity is the fruit that is in our lives. लेकिन परिपक्वता वो फल होता जो हमारे ज़िंदगी में उत्पन्न होती है। Listen very carefully. बड़े ध्यान से सुनिए। I want to go to the next point about the three harvests that the Spirit brings in our lives. अब चर्चा करने जा रहे अगले मुद्दे पर वो है तीन फसल जो परमेश्वर का आत्मा हमारे जिंदगी में उत्पन्न करता Three है harvest. तीन फसल Very important. Write this down. बहुत ही महत्वपूर्ण है लिख लीजिए If you go and read Galatians 5:22 and 23, अगर आप गलातियों का पांचवा अध्याय 22-23 वचन पढ़ेंगे There it gives us nine fruit of the spirit. वहां पर आत्मा के नौ फल के बारे में बताते हैं There are nine fruit of the Holy Spirit nicely in three categories it is there. और हम देखते हैं पवित्र आत्मा के नौ ऐसे फल हैं और अच्छे से वर्ग में इन्हें बांटा गया है लव जॉय पीस दैट इज द फर्स्ट ग्रुप और हम देख सकते हैं कि प्रेम आनंद और शांति यह है पहला वर्ग That harvest is for us. ये फसल जो है ये हमारे लिए है You begin to fellowship with the Holy Spirit. जब आप पवित्र आत्मा के साथ सहभागिता करना शुरू करते This हैं This is the first harvest that comes in your life. ये पहली फसल है जो हमारी जिंदगी में आती है You start feeling his peace. आपको उसकी शांति का अनुभव होने लगता है Your mind is troubled. आपका दिमाग अगर मान लीजिए बेचैन है When you come to the Lord, लेकिन जब आप प्रभु के पास आते हैं first harvest, you start feeling his love. तो पहली फसल जो आप महसूस करने लगते हैं वह है उसका प्रेम you start feeling his joy. आप उसके आनंद को महसूस करने you start लगते feeling his peace. आप उसकी शांति को महसूस करने This लगते is the first harvest. Of a Christian as he starts fellowshipping with the Holy Spirit. ये एक पहली फसल है जो मसीही के लिए जब पवित्र आत्मा के साथ वो संगति करता है तब वो पाता है। There was a time in my life. पासबान जी की ज़िंदगी में भी ऐसा दौर था। When I went to commit suicide. जब पासबान जी खुदकुशी करने गए थे। And somebody gave me the gospel, invited me for a meeting. और किसी ने इनको सुसमाचार सुनाया और इनको एक सभा में आने के लिए आमंत्रित किया। I went into that service. पासबान जी सभा में गए। And as I was worshiping. और जैसे वहाँ प्रभु की आराधना कर रहे थे। I knew I was to die that day. और इन्हें पूरी तरह से ये पता था कि उस दिन ये मरने वाले हैं। You know,
A man who is going to die, he prays differently. और एक व्यक्ति ना जो मरने वाला है वो अलग तरीके से प्रार्थना करता है. और जो जीने वाला है वो अलग से प्रार्थना करता है. बोले जीने वाला होता है वो तो दूसरी तरह से प्रार्थना करता है. A dying man prays differently. एक मरने वाला व्यक्ति जो होता है ना वो अलग तरह से प्रार्थना करता है. Are you listening right now? सुन रहे हैं? Yes, doctor says you're going to, you know, 2 days. That fellow prays differently. और डॉक्टर ने कह दिया होता है कि 2 दिन तुम्हारे पास बचे हैं और वो मर रहा व्यक्ति जो होता है वो बिल्कुल अलग तरीके से प्रार्थना करता है. So I was praying like this. पासवान जी वैसे प्रार्थना कर रहे थे. The moment I started praying. जिस पल इन्होंने प्रार्थना करना शुरू किया. I started feeling his love. उसके प्रेम को इन्होंने अनुभव करना शुरू कर दिया. You know, I had nobody to help me. और देखिए इनके पास कोई नहीं था इनकी मदद करने के लिए. I was feeling alone. बिल्कुल अकेलापन महसूस करते थे. I was feeling like giving up. और ऐसे महसूस करते थे सब कुछ छोड़ के हार मान ले. I started weeping. लेकिन ये रोने लग गए. That was his love. ये था उसका प्रेम. Secondly, I started feeling a joy at the same time. दूसरी बात ऐसा होने लगी उसी समय पर इनको एक आनंद एक खुशी महसूस होने लगी. All the thoughts of suicide and depression left me. और सारे वो खुदकुशी के और तनाव के विचार इन्हें छोड़ के निकल गए. I felt peace. एक शांति महसूस करने लगे. This is the first fruit of the Holy Spirit. देखिए पवित्र आत्मा का यह पहला प्रकार का फल है. That comes in your life. वो फसल जो आपकी जिंदगी में आती है. If you have not encountered love, joy, peace in your life, that means you have never really entered into the presence of God. अगर आपने अपनी जिंदगी में प्रेम, आनंद और शांति का अनुभव नहीं किया तो इसका मतलब यह है कि परमेश्वर की उपस्थिति में दरअसल आपने सही तरह से कदम नहीं रखे. Today, if you're watching me, अगर आज आप देख रहे हैं, let me advise you, let me challenge you today. आज आपको मुझे सलाह देने दीजिए, आपको चुनौती देने दीजिए. Forget about everything. हर एक चीज के बारे में भूल जाएं. Just come into His presence. और बस उसकी उपस्थिति में आ जाएं. And I'll tell you, वो कहते हैं आपसे, love will flow in your life. आपकी जिंदगी में प्रेम बहने लगेगा. You know, you will not see your own family members as enemies. You will say, come on, that's my wife. Come on, that's my husband. That's my brother. I'll forgive. That love begins to flow into your life. Come on, somebody. उसके बाद आप अपने परिवार के लोगों को दुश्मनों के जैसा नहीं देखेंगे. आप अपने पति को, अपनी पत्नी को दुश्मनों जैसा नहीं देखेंगे और कहेंगे कि ये मेरा पति है, ये मेरी पत्नी है, ये मेरे भाई बहन है. चलो आज मैं परमेश्वर का प्रेम इन तक पहुंचाऊंगा. Joy will come into your heart. आपके दिल में एक आनंद आ जाएगा. You may not have much money in your pocket, but you see, joy will come into your heart. शायद हो सकता है कि आपके जेब में ज्यादा पैसे ना हो लेकिन आपके दिल में वो आनंद भरा रहेगा. You see, there are many people today. देखिए बहुत सारे लोग आज. They have millions of rupees and millions of dollars. उनके पास लाखों करोड़ों रुपए हैं, डॉलर हैं. But to sleep, they need to take one bottle of whiskey and only then they can sleep. लेकिन रात को सोने के लिए देखिए उन्हें एक बोतल विस्की का सहारा लेना पड़ता है, उसके बाद ही वो सो पाते हैं. They need to take 2 sleeping tablets and then only they can sleep. और देखिए उन्हें नींद की 2 गोलियों को लेना पड़ता है, उसके बाद ही वो सो पाते हैं. But you, लेकिन आप, I promise you, वादा करते हैं as you enter with the Holy Spirit, जैसे आप पवित्र आत्मा में कदम रखते हैं, into His presence, उसकी उपस्थिति today, में, आज, and always, और हमेशा, you know, you'll say good night and next thing you're snoring like a lion. Hallelujah. आप कहेंगे शुभ रात्रि और जब आप सोएंगे तो एकदम खर्राटे भर मारते हुए आप सोएंगे. Your wife will tell me, I have got a lion, sir, in my house. और आपकी पत्नी कॉल करके कहेंगे कि मेरे घर में एक सोने वाला शेर पड़ा हुआ है. Hallelujah. Hallelujah. Somebody shout Hallelujah. चिल्लाएंगे Hallelujah. That's what happens when you enter into the presence of the Holy Spirit. यही होता है जब आप पवित्र आत्मा की उपस्थिति में कदम रखते हैं. The harvest will come in your life. फसल आपकी जिंदगी में आएगी. Are you listening right now? आप सुन रहे हैं? Today do it. आज ऐसा करिएगा. No sleeping tablet can bring this harvest. और कोई नींद की गोली आपके लिए यह फसल नहीं ला सकती. Cigarette can bring this. कोई सिगरेट इसे नहीं ला सकता. But the Holy Spirit can. लेकिन पवित्र आत्मा कर सकता है. The fruit of the Spirit, love, joy, peace. आत्मा का फल प्रेम, आनंद और शांति. I want to tell you, कहना चाहते हैं, there are couples watching me. और ऐसे जोड़े लोग देख रहे हैं. You are planning on separating. आप अलग होने की ऐसी योजना बना रहे हैं. Listen to me. सुनिए. I'm not saying this one is right. I'm not saying that one is right. और आपसे ये नहीं कह रहे कि वो सही है या ये सही है. You know, many people write to us. देखिए बहुत सारे लोग लिखते हैं हमें. Pastor, what to tell you about my wife? क्या बताऊं मैं आपको अपनी पत्नी के बारे में? After we put down that call. और फिर जब कॉल रखने के बाद सेकंड कॉल कम्स, दूसरा कॉल आता है. पास्टर, पासवान जी, यू डोंट नो माय हस्बैंड, आपको मेरे पति के बारे में नहीं पता. वी थिंक दे आर 2 डिफरेंट कॉल्स. ऐसा लगता है जैसे कि 2 अलग-अलग कॉल. बट आफ्टरवर्ड्स, लेकिन उसके बाद कॉमन सेंस, दे आर द सेम कपल. हालेलुया. समझ में आ जाता है कि ये तो वही जोड़ा है. पास्टर का दिमाग खराब. हालेलुया. चर्च का दिमाग खराब. Again and again they'll call. Pastor, बार बार लगातार वो कॉल करते रहते. If you don't pick their calls, अगर आप उनके कॉल नहीं उठाएंगे, they'll call from some other number. कुछ किस दूसरे लोगों के नंबर से वो कॉल करेंगे. I'll tell you the solution. समाधान बताते हैं आपको. Both of you, आप दोनों के दोनों, go into the presence of God. परमेश्वर की उपस्थिति में आएं. For the next 7 days, अगले 7 दिनों तक. Oh, the fruit of the Spirit will be birthed inside of you. Oh, आत्मा का फल जो है आपके अंदर जन्म लेगा. And let me tell you, बताने, you will share your testimony. आप अपनी गवाही को बांटेंगे. You will share your testimony. आप अपनी गवाही को बांटेंगे. मेरा घर टूटने वाला था. My house was about to break, but the Holy Spirit brought the harvest of love, joy, peace. My house has become a blessing. Hallelujah. Come मेरा on. घर टूटने वाला था. मेरा परिवार टूटने वाला था. लेकिन पवित्र आत्मा ने प्रेम, आनंद और शांति को मेरे घर परिवार में लेकर आया. That's what you must do. यही तो आपको करना चाहिए. That's what you must do. यही तो आपको करना चाहिए. The second harvest. दूसरी फसल. The second group we see right now. और दूसरा जो वर्ग हम देखते हैं is patience. वो है धीरज. Kindness. कृपा. And goodness. और भलाई. Oh yes.
As you go deeper into the presence of जैसे God, आप परमेश्वर की उपस्थिति की गहराई में जाते patience हैं, will come into you. आपके अंदर धीरा जाने लगेगा. Anybody can get married. कोई भी शादी कर सकता है. Hello. सुनिए. लड़का meets लड़की, लड़की meets लड़का. I do. Marriage finished. लड़का लड़की से मिलता है, लड़की लड़के से मिलती है और दोनों जन शपथ खाते हैं, प्रतिज्ञा करते हैं और फिर शादी हो जाती है. Where did you meet each other? कहाँ पे तुम एक दूसरे से मिले? Instagram. That's why it happened in instant. और इसलिए झटपट हो जाता है Instagram. Nowadays marriages are like you met them last month and today they're getting married. और देखिए अब Instagram माने में ऐसा है कि जैसे पिछले महीने आप उनसे मिले और तुरंत एक ही महीने में शादी भी हो गई Instagram के जैसा. Facebook. They see each other's photo and एक दूसरे की तस्वीर को देख लेते हैं, बस वहीं पे हो गया. Now wait a minute. सुन जाए. After one month. लेकिन एक महीने के बाद. How will you keep your marriage? कैसे आप अपनी शादी को बनाए रखते हैं? Watch this. देखिए. Patience. वो है धीरज. Hey, somebody say patience. चलिए कोई तो कहेंगे धीरज. What kept your marriage? किस बात ने आपकी शादी को बनाए रखा? It was patience. ये है धीरज. Come on, somebody shout hallelujah. चलिए कोई तो चिल्लाएंगे hallelujah. Those looks are only for one month. क्योंकि ये दिखाई देना रंग रूप जो है बस एक महीने के लिए होता है. Patience. धीरज. How this patience comes? कैसे ये धीरज आता है? You can go to one shop and say, Baba, today I had a fight with my wife. आप किसी दुकान पर जाते हैं और कहते हैं आज मेरी पत्नी से मेरी लड़ाई हो गई. 1 kg of patience. एक किलो धीरज दे दो मुझे. इसे मेरे को ही दे ले. See, that fellow also doesn't. No shop has patience. No mall, no online store has patience. किसी भी दुकान में या फिर किसी भी मॉल में, किसी भी ऑनलाइन स्टोर पे भी, कहीं पर भी आप देखें आपको धीरज नहीं. God bless all the shops. God bless all the malls. सभी दुकानों को, सभी मॉल्स को आशीष दे. But as you come into His presence, लेकिन जैसे आप उसकी उपस्थिति में आते हैं, patience is born. धीरज आप पे जन्म लेगा. Kindness is born. कृपा आपके अंदर जन्म लेगी. And goodness is born. और भलाई आपके अंदर जन्म लेगी. This is the second harvest. ये है दूसरी फसल. It benefits those whom the believer comes in contact. Hello. और देखें यह उनको फायदा पहुंचाता है जिनके संपर्क में विश्वासी आते हैं. So the first harvest was for you. तो पहली फसल जो है वो आपके लिए है. For personal. व्यक्तिगत तौर पे. This second harvest. लेकिन दूसरे वर्ग का फसल. Is for those around you. ये उन लोगों के लिए है जो आपके आसपास होते हैं. सभी लोग कहेंगे. The second harvest. दूसरी फसल. Is for my relationships. वो मेरे रिश्ते और मेरे संबंध में के लोगों के लिए. How you deal with your partner? आप अपने जोड़ीदार के साथ कैसा बर्ताव करते हैं? How you deal with your business people? आप अपने व्यवसाय के जो लोग हैं उनके साथ कैसा व्यवहार करते हैं? Patience. धीरज. Kindness. कृपा. Goodness. भलाई. This harvest is not for you. ये फसल ये आपके लिए नहीं है. This is for others. ये दूसरों के लिए है. In your church. आपकी कलीसिया. Around you. आपके आसपास. How many are understanding where you are? समझ रहे हैं इस वक्त अपने हाथ. So the second harvest is for others. तो आप देखते हैं दूसरे प्रकार की फसल जो है दूसरों के लिए है. When you start going deeper in the Holy Spirit. जब आप पवित्र आत्मा की गहराई में जाना शुरू करते People will say, लोग कहेंगे, His height has not changed. इसकी कद नहीं बदली है. His hair is also the same. इसके बाल भी पहले जैसे ही हैं. But the person has changed. लेकिन ये व्यक्ति बदल चुका Some, है. Come on, somebody shout hallelujah. तो hallelujah. His clothes are the same. उसके कपड़े तो पहले जैसे ही हैं. But this man is genuine. He's changed. Hello. लेकिन ये व्यक्ति एकदम सच्चा है, बदल चुका है. Your wife will say, What happened? आपकी पत्नी पूछेगी क्या हो गया? You have changed. आप बदल गए हैं. Lift your hands and say, Second harvest. अपने हाथ ऊपर उठाकर कहेंगे दूसरी फसल. Come on, everybody say, Second harvest. सभी लोग हाथ उठाकर कहें दूसरी फसल. When you talk on the phone, जब आप फोन पे बात करते हैं, it is not butter. No, it is not butter and ghee. It's a real deal. Come on, somebody. और देखिए मक्खन लगा हुआ बातों का आप नहीं कहेंगे, असलियत की बातें ही आप बोलेंगे. Nowadays people, you know, they put a lot of butter. Hello. इन दिनों में देखिए लोग बहुत सारी मक्खन से एकदम चिकनी चुपड़ी बातें कहते हैं. हेलो. बट आफ्टर टू डेज यू नो दे आर पुटिंग बटर. लेकिन दो दिनों के बाद आपको पता चल जाएगा कि बस वो चिकनी चुपड़ी बातें करते हैं. चैलेंज यू चर्च. लेकिन आपको चुनौती देते कलीसिया. इन दिस टाइम्स, इस समय का यू नीड समथिंग एक्स्ट्रा. हे, आपको कुछ तो ज्यादा की जरूरत है. Go deeper in the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की गहराई में जाइए. Say Holy Spirit. और आपको कहना है पवित्र आत्मा. Lord, I failed in my relationships. प्रभु, मैं अपने रिश्ते में नाकाम हो गया. I am a little impatient, O God. और प्रभु, मैं ऐसा व्यक्ति हूँ जो धीरज नहीं रख पाता. I want everything like this. और मुझे बस सब कुछ चुटकी बजाते चाहिए. I blow a whistle, pool every time. याद है कि सिटी भी बजा देता जब मिलता नहीं. Lord, प्रभु, I want to change. मैं बदलना चाहता हूँ. You may be a highly educated person. शायद हो सकता है आप ज़्यादा पढ़े लिखे व्यक्ति. You may be a brilliant person. शायद हो सकता है आप बहुत ही होशियार व्यक्ति. Still you fail. लेकिन फिर भी आप नाकाम हो गए. Still you are depressed. फिर भी आप तनाव में आ गए. I've got the word for you today. आपके लिए आज हमारे पास वचन है. Fellowship with the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के साथ सहभागिता करें. The second harvest. दूसरी फसल. I tell you, church. कहते हैं आपसे कलीसिया. What a combination. कितना अच्छा मिश्रण है यार. Ability. योग्यता. And the fruit. और फल. Unbeatable. इसे हराया नहीं जा सकता. Lift your hand and say, I receive this harvest. अपने हाथ उठाकर कहें मैं इस फसल को ग्रहण करता हूँ. Say, I receive this harvest. कहें इस फसल को मैं ग्रहण करता हूँ.